बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की जो हमारी रेसिपी है वो है कौरमा। तो उसके लिए सबसे पहले हमने प्याज ले लेना है और उसे बारीक सा काट लेना है। मैंने पहले ही काट के रख लिया था, आप लोग काट लीजिएगा और काट के इसे ऑयल में डाल दीजिएगा। इसे अच्छी तरह से ब्राउन कर लेना है इस तरह से। जब ये ब्राउन हो जाए तो इसे हमने निकाल लेना है, फ्राई करके इसे निकाल लेना, ताकि हम इसे मसाले में ऐड करेंगे बाद में। इसे अच्छे से ब्राउन करना है आपने इस तरह से। ब्राउन होने के बाद इसे आपने निकाल लेना है। दही ले लेना है, इसमें हमने नमक डालना है हस्ब ज़रूरत, और लाल कुटी हुई जो मिर्चें हैं वो डाल देनी है, और हल्दी डाल देनी है। ये तीनों चीज़ें डालनी है आपने, और साथ ही इसमें हमने सूखे धनिए का पाउडर है वो डाल देना है, और थोड़ी सी दरा मिर्च भी डाल देनी है। ज़ीरा डाल देंगे अब इसमें। ये सब कुछ ऐड करने के बाद हमने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, और साथ ही जो प्याज हमने ब्राउन करके निकाली थी ना वो इसमें ऐड कर लेनी है। कुछ हमने रख लेनी है, हम उसे बाद में यूज़ करेंगे। और इसमें साथ ही थोड़ा सा अदरक और लहसुन का पेस्ट भी आपने डाल लेना है, और इसमें चिकन भी ऐड कर देना साथ ही। चिकन ऐड करने के बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखें, बिल्कुल इसी तरह से आप लोगों ने भी मिक्स कर लेना है, और साथ ही इसमें कुछ खड़े मसाले हैं वो भी ऐड करके मिक्स कर दीजिएगा, और कुछ देर के लिए इसे ऐसे ही रहने दीजिएगा पड़ा हुआ, ताकि मसाला जो है ना बीच में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। फिर हमने ऑयल ले लेना है, उसे थोड़ा सा गर्म करके उसमें हमने इस सारे चिकन को ऐड कर देना है। इस तरह से ऐड करके हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना, थोड़ी देर भून लेना है इसको अच्छे से। ये देखें, बिल्कुल इस तरह हमने भूनना है इसको, और इसमें हमने पानी ऐड कर देना है। पानी ऐड करने के बाद हम इसको कुछ देर के लिए बनाएंगे, पकाएंगे, क्योंकि ये भी कच्चा है ना। पानी डाल के जब हम रखेंगे तो ये गल जाएगा अच्छे से। ये देखें, जब ये गल जाएगा तो हम इसे अच्छी तरह से भून लेंगे। जिसमें हांडी को हम अच्छी तरह से भूनेंगे तभी उसका जायका जो है ना वो आएगा। अगर हम फ़ौरन से उसमें पानी ऐड कर देंगे या उसको दम दे देंगे तो उसका जायका नहीं आएगा। हमने इसे अच्छी तरह से इस तरह देके भूनते रहना, थोड़ी देर भून के फिर हमने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देना है। बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालना है ताकि ये नीचे ना लग जाए। फिर हम इस तरह से धनिया डाल लेंगे, ये देखें इस तरह से। और साथ ही हमने इसमें वो जो प्याज ब्राउन करके रखी थी ना, थोड़ी सी हमने निकाल ली थी, वो डाल देंगे, दम में डालेंगे इसे, वो डालेंगे। और ये देखें इस तरह से इसे दम दे देंगे कुछ देर के लिए, ताकि इसका जो ऑयल है वो अलहदा हो जाए। इसकी ये देखें लुक कितनी मज़ेदार सी आई है, इस तरह से आ जाएगी। अपनी दुआओं में हमेशा याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।